हेलो सब सुनो, चलो एक प्रैक्टिस मैच खेलते हैं। आज तुम लोगों को मैं अपना बेस्ट मोड दिखाता हूँ। रियोट भाई, आग पानी और तूफान से मस्ती नहीं करते। अरे भाई फ्रेंडली तो खेलना है, या तो तुम लोग जीतोगे या फिर मैं। लेकिन हाँ, एक बात ध्यान में रहे कि मुझे मार के इमोट मत दिखाना। हाँ चलिए ठीक है। रियोट भाई, कस्टम बनाओ और हारने के लिए तैयार हो जाओ। चलो भाई, अब देखते हैं क्या होगा।